ये हम और ये हमारा ग्रुप कात्रज डेयरी विद रिक्शा पुणेकर। ये ओमे कात्रज डेयरी रिक्शा हमारा फॉर्च्यूनर। कलेक्शन मिल्क कलेक्शन होता है स्टोर के जो का मिल्क कलेक्शन जो किसानों का जो ये जो फाइव साइड में आपका वाटर फ्लो होता है और दूसरे वाले साइड से आपका मिल्क फ्लो करता है एट टाइम 10,000 लीटर 1 आवर में टाइम में से आता है। हाँ हाँ तो दूध उधर वजन करके इसमें दे देते हैं आपको जी बहुत से डायरेक्ट साझा करने जाता है। जी जी ओके फिर जो हमारा आपका रेफ्रिजरेशन सिस्टम का पोर्शन रेफ्रिजरेशन सिस्टम का पोर्शन है सारा। ये जो आपको पोर्शन दिख रहा है ये सारा रेफ्रिजरेशन का है और यहाँ से कंप्रेसर वगैरह सब इधर इस पोर्शन में है हमारा। और जो यहाँ पे ये जो टैंकर है इसमें ठंडा पानी है कूल वाटर वहाँ पे रखा हुआ रहता है। तो हम यहाँ पे जाने वाले हैं अभी हम से। हाँ IBT चेम्बर है आपके उस साइड में और ये आपका कंप्रेसर चेम्बर और यहाँ से जो आउटसाइड जाते हैं पैनल बोर्ड है ये आपका कंट्रोल पैनल बोर्ड। ये जनरेट करता है वोल्ट। कंडेंसर कोयल है। इसका मेन पर्पस क्या होता है? सॉरी कंडेंसर तो जो रेफ्रिजरेंट जो आता है जी उधर लिक्विड जो आता है हाँ तो उस पर पेपर में आता है और 100 में कन्वर्ट हो जाता है, स्टोर हो जाता है। इधर स्टोर हो जाता है।